कुछ बच्चों ने एक मासूम छोटे चूहे को ट्रेन की पटरी पर बांध दिया। बेचारा छोटा चूहा चिल्लाता रहा, लेकिन उसे सुनने वाला कोई नहीं था। तभी एक बिल्ली आई। उसने चूहे को पटरी से उठाया, लेकिन उस मुश्किल में वह खुद घायल हो गई। चूहा तो बच गया, लेकिन उसकी आंखों में बस एक ही सोच थी, मैं इस बिल्ली की मदद जरूर करूंगा। वह सीधा पुलिस स्टेशन गया और पुलिस को सब कुछ बता दिया। फिर क्या हुआ, पुलिस आई और उस बिल्ली को सीधे अस्पताल ले गई। डॉक्टर ने तुरंत ऑपरेशन किया और अल्लाह का शुक्र, बिल्ली बच गई।